आज हम बात करने वाले हैं LXBL सिरप के ऊपर MI मेडिसिन इन्फॉर्मेशन A to Z चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं LXBL सिरप के ऊपर कफ फार्मूला। ये बहुत अच्छा सिरप है, बहुत फायदेमंद सिरप है। ये प्राइस भी ज़्यादा नहीं है, इसका 140 जैसे लेते हैं। ये आप लोग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये LXBL सिरप क्या क्या बीमार होने से आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बात करेंगे आज इस वीडियो में। बने रहिए लास्ट तक। ये LX सिरप इस्तेमाल करने से पहले एक बार ज़रूर डॉक्टर की सलाह लेकर इस्तेमाल करें, क्योंकि डॉक्टर ही जानता है कब कैसा कितना इस्तेमाल करना है। तो ये मेनली काम करता है सर्दी जुकाम, बंद नाक, खांसी, सूखी खांसी, ब्रोंकाइटिस, नाक बहना, ये सब बीमारी का काम करता है। बहुत अच्छा काम करता है, बहुत फायदेमंद दवाई है ये। और ये दवाई इस्तेमाल करने का बाद में कुछ कुछ साइड इफ़ेक्ट भी दिखाई दे सकता है, वो भी बता देते हैं क्या क्या आपका साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं। ये मेनली मतली या उल्टी, नींद में बेचैनी, अपच, उगना, घबराहट, थकान, मुँह सूजना, धुंधली दृष्टि, ये सब थोड़ा थोड़ा आपको साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं। अगर कुछ ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे तुरंत डॉक्टर के पास जाना है और डॉक्टर की सलाह लेना है। तो यही था आज का वीडियो LX सिरप के ऊपर। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो आज के लिए बाय बाय।